वीडियो लाइक करो तमारे मित्रों दोस्तों ने शेयर करो तो विषय हिंदी नवमु इकाई कैसा तो चुनकर लिखिए शब्दार्थ की सही जोड़ पहचानिए अनूठा तो उत्तम मुझे पहचानिए हलवा तो मेरा भी बनता है गाजर मुझसे कचुम्बर बनता है ककड़ी दूधी के लिए हिंदी में किस शब्द का प्रयोग होता है लौकी હવે વિદ્યાર્થી મિત્રો તમારે આ સરસ મજાના પાઠની સમજૂતી જોતી હોય કે પછી તમારે બીજા વિષયના વિડીયો લેક્ચર જોતા હોય તો બીજા વિષયના વિડીયો લેક્ચર પણ તમને ફ્રીમાં મળશે સર ક્યાંથી મળશે અને વાહ બહુ સરસ તો ભાઈ આ બધું તમને આપણી વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી પ્રાપ્ત થશે જેમાં દરેક વિષયના પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો ત્રણથી બાર ધોરણના

3 થી 12 માં 3 થી 12 ધોરણના વિડિયો તમારો ધોરણ પસંદ કરી વિષય પ્રમાણે પાઠવા વિડિયો જોઈ શકો ગણિત ગુજરાતી અહીં આસપાસ ઇંગ્લિશ હિન્દી વગેરે બરાબર તો ચાલો આગળ વધીએ પ્રશ્ન 2 અ নিম্ন લખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર એક એક વાક્ય મે લખી કોનસી सब्जी કલગીદાર હોતી હે બંગન કલગીદાર હોતે હે कच्चे ટામેટાં કા રંગ કેસા હોતા હે कच्चे ટામેટાં કા રંગ હરા હોતા હે त्यार Rabbi, कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है तो करेला का स्वाद कड़वा होता है सभी सब्जियां किस सब्जी के बिना अधूरी है सभी सब्जियां आलू के बिना अधूरी है कौन सी सब्जी से हलवा बन, बना बना सकते हैं गाजर और लौकी का हलवा बना सकते हैं टमाटर का स्वाद कैसा होता है टमाटर का स्वाद खट्टा मीठा होता है ऐसे फल बताए जिनकी सब्जी भी बनती है केला और सेब ऐसे फल है जिनकी सब्जी भी बनती है मसालों से रसोई में क्या फर्क पड़ता है तो मसालों से रसोई का स्वाद और सुगंध मिलते हैं प्रश्न सूचना अनुसार उत्तर लिखिए जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियां आलू मूली गाजर चुकंदर सलरी वगैरह बैलों पर होने वाली सब्जियां तरबूज तोंबा कटू खरबूजा लौकी त्यार पी कचुम में उपयोगी जाने वाली सब्जियां टमाटर शिमला प्याज मिर्च ककड़ी गाजर कच्ची खाई जा सके ऐसी सब्जियां खीरा शिमला गाजर मिर्च टमाटर मूली नीचे दी गई सब्जियों के रंग रूप आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए गाजर गाजर का रंग आमतौर पर नारंगी होता है इसका आकार लंबा और पतला होता है और इसका स्वाद मीठा होता है लोकी लौकी हरे रंग की होती है इसकी सतह चिकनी होती है इसका आकार लंबा या गोल हो सकता है और स्वाद हल्का तथा खट्टा होता है टमाटर का रंग लाल या कभी कभी पीला या हरा होता है इसका आकार गोली या अंडा कर होता है और स्वाद खट्टा मीठा होता है बैंगन बैंगन का रंग बैंगनी गहरा काले रंग का होता है इसका आकार आकार में लंबा या गोल हो सकता है और स्वाद में हल्का कड़वापन होता है करेला करेला का रंग हरा होता है उसकी सतह पर उभरे हुए कंटीले दाने होते हैं इसका आकार लंबा और खुद खुर्दरा होता है और इसका स्वाद बहुत कड़वा होता है चलो नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए बराबर यह चित्र एक व्यस्त सब्जी मंडी का है जहां विभिन्न प्रकार की ताजी सब्जियां रंगबिरंगी छटा बिखेर रही है मंडी में विक्रेता अपने ठेलों और दुकानों पर सब्जियां को करीने से सजाए हुए ग्राहकों को पुकार रहे हैं ग्राहक ध्यानपूर्वक सब्जियों का चयन कर रहे तो कहीं मोल भाव का शोर गुंज रहा है चित्र में स्त्रियां जमीन पर चटाई या बोरिया पर सब्जियां सजाकर बेच रही हैं उनके पास टोकरी और थेले रखे हुए हैं, जिनमें ताजी सब्जियां भरी गीच इधर उधर टहल रहा है जैसे वह खाने की तलाश में हो तभी वह सब्जियों के पास सूंघने की कोशिश करता है तो कभी लोगों के पास खड़ा हो जाता है लारी वाला सब्जियों से लदी हुई अपनी लारी को धीरे धीरे मंडी के गलियारों से निकालने की कोशिश कर रहा है वह भीड़ में से जगह बनाते हुए अपनी लारी खींचता जा रहा है एक स्त्री एक सब्जी वाले के पास खड़ी और ध्यान से सब्जियों को देख रही है। ऐसा लगता है कि वह सब्जियां खरीदने का मन बना रही है लेकिन मोल भाव करने से पहले सही विकल्प चुनने की कोशिश कर रही है प्रश्न चार नीचे दिए गए चित्र को देखकर हिंदी और गुजराती में नाम लिखिए आलू बटाटा शक्करमंद शकरू करेला करेला लौकी दूधी भिंडी भिंडा बंद गोभी कोबीज फुल गोभी, फ्लावर मटर એટલે વટાણા बैंगन रिंगण बीट એટલે बीट ત્યાર પછી सब्जियों की सूची बनाएं और सूची में से अपनी मनपसंद सब्जियों के सामने हरा का निशान कीजिए आलू टमाटर प्याज बैंगन भिंडी लौकी गाजर मूली धनिया मिर्च फूलगोभी पत्तागोभी कट्टू भिन्न शब्द पर राउंड कीजिए ककड़ी गाजर बंद गोभी केला कनेर धनिया गुलाब चमली धनिया मिर्च अदरक फूलगोभी फूलगोभी पपीता मूलिया नीचे कोष्टक में बाईस सब्जियों का नाम छिपे है चलो ढूंढिए और नीचे लिखिए जो बराबर कुंदरू मूली कद्दू वगैरह तो कुंदरू लौकी टमाटर आलू शक्कर बंद गोभी बैंगन प्याज पिंडी करेला फूलगोभी धनिया मिर्च जमीकंद रतालुक तुरई अदरक मूली लसुन ककड़ी कद्दू पालक का काट लिखकर वाक्य प्रयोग कीजिए नोक नोकझोंक करना हल्की फुल्की बहस या तकरार करना खेल के दौरान दो दोस्तों के बीच थोड़ी नोक नोकझोंक हो गई लेकिन फिर वे हंसने लगे बात काटना किसी की बात पूरी होने से पहले बीच में बोलना जब भी मीना कुछ कहती है उसकी छोटी बहन हमेशा उसके बात काट देती है मुंह में पानी आना स्वादिष्ट खाने को देखकर खाने की इच्छा होना जैसे ही माँ ने गर्म गर्म पुरी को तला उसकी खुशबू से सबके मुंह में पानी आ गया के अनुसार निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए उदाहरण प्रशंसा तो निंदा अच्छे कार्य करने वालों की प्रशंसा होती है बुरे कार्य करने वालों की निंदा होती है मित्र शत्रु मित्र हमेशा हमारी सहायता करते रहते हैं शत्रु हमारे लिए कठिनाई पैदा करते हैं धूप छाव गर्मी में लोग धूप से बचने के लिए छाव में बैठते हैं सर्दियों में लोग धूप में बैठ गर्मी का आनंद लेते हैं पसंद, पसंद मुझे किताब पढ़ना बहुत पसंद है मुझे वाले स्थानों पर जाना ना पसंद है भलाई बुराई दूसरों की भलाई करने से हमें खुशी मिलती है दूसरों की बुराई करने से हमें अपश्य मिलता है अधूरा पूरा रवि का गृह कार्य अधूरा था इसलिए उसे डांट पड़ी नीलम ने अपना पूरा काम समय पर खत्म कर दिया शांत अशांत शांत वातावरण में पढ़ाई करना आसान होता है अशांत माहौल में काम करने में परेशानी होती है प्रश्न छह दिए गए शब्द के लिए समान अर्थित शब्द कोष्टक में से ढूंढकर वाक्य प्रयोग कीजिए सुगंध की, सुगंध सबको अच्छी लगती है फूलों की सुहास सबको अच्छी लगती है स्वास्थ्य मनपसंद सर्वश्रेष्ठ ज्यादा बहुत ज्यादा वह बहुत तेज दौड़ता है उसने ज्यादा खाना खा लिया इसलिए उसका पेट दर्द करने लगा सरताज सर्वश्रेष्ठ सचिन तेंदुलकर क्रिकेट की दुनिया के सरताज माने जाते हैं रामू को उसकी कड़ी मेहनत के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला मन भावन मनपसंद बगीचे में खिले रंग बिरंगी फूल बहुत मन भावन लग रहे हैं ने आज मेरी मनपसंद मिठाई बनाई आरोग्य स्वास्थ्य योग करने से हमारा आरोग्य अच्छा रहता है अच्छा स्वास्थ्य जीवन का सबसे बड़ा वरदान है प्रश्न सात निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण साठकर लिखे राहुल ऊंचा लड़का है ऊंचा रीना लाल लाल गाजर खा रहे है तो लाल या मीठा चीकु मीठा गिलास में थोड़ा पानी है थोड़ा गौरव ने बड़ा खिलौना खरीदा बड़ा काला कोड़ा दौड़ता है तो काला मेरे पास हरी पेने तो हरी निम्नलिखित तो वाक्यों में से क्रियापद छाड़ कर लिखिए रोहन पढ़ता है तो पढ़ता है बिना है, दूरती दौड़ती है राजा ने सभा बुलाई बुलाई है इरफान पानी पीता है तो पीता है दिव्या काव्य लिखती है तो लिखती है विराट खेलता है तो खेलता है માતૃભાષામાં અનુવાદ કીજે મશગુલ હોય બિરજુ ચાચા તેમના કામમાં વ્યસ્ત થઈ ગયા કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે બહુ લાભદાયી હૈ કરેલા સ્વાસ્થ્ય માટે બહુ લાભદાયી છે મસાલે રસોઈ મેં સ્વાદ અને સુગંધ પ્રદાન કરતા હે મસાલા રસોઈમાં સ્વાદ અને સુગંધ પ્રદાન કરે છે તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશન આપણે જોયું સમજૂતી બરાબર તો ખાસ ચેનલમાં નવી ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો અને કમેન્ટ કરો ત્યાં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત